टॉपिक इज अवधाना इन जैन ट्रेडिशन. सुरभि भगत इज द फाउंडर ऑफ उत्तम गर्भ संस्कार एंड ऑर्गेनाइजेशन वर्किंग फॉर द मिशन क्रिएटिंग कॉन्शियस ह्यूमैनिटी. प्लीज कम बाय मीन्स ऑफ बीज शंकर फॉर मैरिड एंड प्लानिंग कपल, गर्भ संस्कार फॉर प्रेग्नेंट कपल, शिशु शंकर, शिशु संस्कार, ओके, बीज संस्कार, गर्भ संस्कार एंड शिशु संस्कार. Programs along with the promotion of simple and easy ways to learn Sanskrit, the soul of Indian wisdom by their three segment Sanskrit programs, Sanskrit for babies, adults. The center also works in the field of yoga, healing sciences, acupressure, sujok, naturopathy and Ayurveda with the team of dedicated experts. Surabhi has been an educationist for over 20 years. Her heart and soul lies with Ma Saraswati. Since 2008, she also worked in online school education and founded Univ Excellence, Avadhan Mind Power Limited, Private Limited, and BhagatSir.com for class 6 to 12, being the first and only platform across the world, delivering video lectures in Hindi and English medium, catering to 27 state boards of India. Surabhi also has also been a researcher into the field of Avadhana from her childhood and utilized this science in her own education and learning for years, as she was introduced to secrets of memory and Avadhana by her father, Sri Siddharth Bhagat Ji. She got the opportunity to learn some types of Avadhana by the blessings of Acharya Mahashramanji, Therapanth Samaj. She has also been an independent researcher in the field of Garbha Sanskar under the guidance of her guru, Sri Banwari Lal Ji Natia, National VP of Bharatiya Section Mandal, Vice President of Bharatiya Section Mandal. She has presented and submitted various research papers in both her research areas, Avadhana and Garbha Sanskar. By qualification, she is a computer engineer with a wide range of experience as mainframes and SAP 11 consultant, having worked with IBM India Private Limited. She is an IBS Hyderabad graduate in the field of management. She holds master in yoga and SOL from London University, PG diploma in parental care, prenatal care and education, Garbha Sanskar, various certificates. Her latest ambitious research project is Baby Avadhani Project for 0 to 8 years kids to develop higher order intellect and cognition. So she is going to speak on Avadhana, and if anyone is interested in making your baby into a baby Avadhani, please consult her. Avadhana in Jaina tradition. Avadhanam हम पूरे भारतवर्ष में, स्पेशली सदर्न पार्ट ऑफ इंडिया में बहुत देखते हैं, बहुत अवधानी है. लेकिन यहाँ पे मैं बात करने वाली हूँ अवधानम इन जैना ट्रेडिशन, कब चालू हुआ, कैसे चालू हुआ. तो व्हाट इज अवधान, अवधान होता क्या है. जैसे अभी आप सभी लोग बैठे हैं, जितनी बात मैं बोलूं वो सब आप ग्रहण कर लें और उसको अक्षरतः मुझे बता दें पुनः, वह अवधान है. अवधान अर्थात धारण करना. अवधान अर्थात पावर ऑफ योर कंसेंट्रेशन. इट इज द एबिलिटी ऑफ योर ब्रेन, आपकी ब्रेन की वो पावर जिससे आप मल्टीपल कंसेंट्रेशन कर सकते हैं. एक तरफ आप मेरा लेक्चर सुन सकते हैं, एक तरफ चेस खेल रहे हो सकते हैं, एक तरफ आप गणित का सवाल सॉल्व कर रहे हो सकते हैं. मीन्स मल्टीपल कंसेंट्रेशन. कॉग्निटिव एबिलिटी, हमारे जो 5 सेंसेस हैं उनसे हम कैसे कॉग्निशंस कर सकते हैं. मेमोरी पावर, जैसे मैंने बताया. और अवधान का जो एलंगेटेड रूप, या फिर जिसे कहते हैं डिटेल्ड, जब हम साधना करते हैं तो हम फ्यूचर में अवधानी बनते हैं, जिन्हें पास्ट, प्रेजेंट और फ्यूचर की नॉलेज होती है, जिसे हम अवधि ज्ञान कहते हैं. सो यहां पे अगर हम इसको नॉलेज ट्रांसफर के रूप में देखें तो वैदिक परंपरा, जिसे हम सनातन बोलते हैं, वहां पे भी अवधान रहे हैं. क्योंकि हमारे सारे वेद, उपनिषद, सभी थ्रू मेमोरी पावर, थ्रू पावर ऑफ लर्निंग हैज बीन ट्रांसफर्ड फ्रॉम एजेस. उसी तरह से अगर हम श्रमण परंपरा देखें, जिसमें कि बुद्धिस्ट, जैन एंड अदर परंपरा आती है, तो हमारे जो
12 अंग 14 पूर्व बताए गए हैं, त्रिपिटक बताए गए हैं और अदर टेक्स्ट है, वो भी सुनकर याद करके श्रुत परंपरा से इतने सालों तक अवधान के रूप में आगे कैरी फॉरवर्ड किए गए हैं। सो कब से हम अवधान को ट्रेस कर सकते हैं? फ्रॉम टाइम इमेमोरियल, इतने समय से है। अगर हम अरत ऋषभ के समय से बात करें तो 9000 सेजेस मींस मुनि ऐसे थे जिनको अवधि ज्ञान था, अवधान की बहुत अल्टीमेट स्टेज, और बाकी इतने सारे जो 20000 केवली, 12650 वास्ट इंटेलेक्ट, 12650 प्रोफेसर। अब अरहत ऋषभ के समय से हम आ जाते हैं करंट 2600 वर्ष पूर्व महावीर के समय में, देखिए केवल 300 सेजेस, 300 मुनि रह गए हैं जो 14 पूर्व का ज्ञान रखते हैं और केवल 1300 जिनको अवधि नॉलेज है या सुपीरियर क्वालिटीज है। 9000 से संख्या आ गई 1300 पर, अर्थात हमारी जो आत्मा की शक्ति है वो क्षीण हो रही है, कम हो रही है। और अगर हम बात करें महावीर के पश्चात तो आचार्य धर सेन जो थे उनको लास्ट श्रुत ज्ञानी माना जाता है और धीरे धीरे करके यह ज्ञान परंपरा, श्रुत परंपरा विलुप्ति के कगार पर आ गई और देवर्धिगणी, कुंद कुंद, समन्वत, ये सारे जितने भी आचार्य हुए ये ऑटोमेटिक अवधानी थे, मीन्स सुन के सब कुछ याद रख सकते थे और बहुत कुछ बता सकते थे। लेकिन अगर हम आगे चलें तो जैन टेक्स्ट में कोई भी रेफरेंस अवधान विद्या का शुरू होता है मुनि सुंदर सूरीश्वर जी से, जिन्होंने की 1000 अवधान किए थे जिसे बोलते हैं सहस्त्र अवधान। सहस्त्र अवधान का मतलब ये होता है एक सभा है, जैसे आपकी सभा है, सभा में 1000 प्रश्न एक के बाद एक उनसे पूछे गए, उन्होंने वो पूरे 1000 प्रश्न याद रखे, दैट कैन बी ऑन वेरियस टॉपिक्स जिनके भी मैं चर्चा करूंगी कितने प्रकार के अवधान के फॉर्मेट्स होते हैं, और उनको याद रख के सीक्वेंस में विद प्रश्न और उनके सारे उत्तर दे दिए। यदि आज मैं आपसे इस क्षण पूछूं तो हम एक नॉर्मल पर्सन ज्यादा से ज्यादा 6-8 या मैक्सिमम 10 चीजें याद रखने की क्षमता रखते हैं, मीन्स हम कहां से कहां आ गए, 12 पूर्व से हम गिर के 1000 अवधान पर आए और हम 9-10 भी याद नहीं रख पाते। तो अवधान हमारी पावर ऑफ सोल है। तो मुनि सुंदर सूरीश्वर जी का रिटर्न रिकॉर्ड मिलता है कि ये अवधानी थे, इससे पहले का कोई रिकॉर्ड अवेलेबल नहीं है कहीं पे भी, इसका भी कारण है, मैं कंक्लूजन में बताऊंगी। देन उपाध्याय यशो विजय जी जो कि 350 साल पहले हुए, उन्होंने शतावधान प्रयोग करे और जैन धर्म में किसी भी प्रकार की रिद्धि या सिद्धि का प्रदर्शन निषिद्ध है और इस कारण से इनको संघ से बाहर भी कर दिया गया था पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन के लिए, मीन्स इससे पहले भी अवधानी तो होते थे लेकिन रिटर्न रिकॉर्ड्स नहीं है बिकॉज प्रदर्शन होता ही नहीं था। देन रीसेंट में 18वीं-19वीं शताब्दी में हमारे पास कवि गट्टूलाल जी, शंकरलाल महेश्वर भट्ट, श्रीमद राजचंद्र, ये बहुत फेमस अवधानी रहे हैं और इनके लिए आता है कि ये जन्मजात अवधानी से, अवधानी दो प्रकार के होते हैं, एक प्रयत्न से और एक जन्म से। इन्होंने केवल एक मोरबी गुजरात में शंकरलाल जी का शतावधान परफॉर्मेंस देखा एंड द नेक्स्ट डे ही परफॉर्म्ड 8 अवधान, उसके अगले दिन 16, उसके अगले दिन 52 एंड देन ही परफॉर्म्ड शतावधान विदाउट एनी स्पेसिफिक ट्रेनिंग और प्रैक्टिस। आई विल शेयर द टाइप ऑफ अवधान ही परफॉर्म। देन मुनि रत्नचंद्र जी, ये भी शतावधानी रहे हैं, सौभाग्य चंद्र जी, जयाचंद जी, धनराज जी, और अब करंट में आते हैं जस्ट 1950s के बाद का समय, मीन्स अभी भी अवधानी हैं। तो आचार्य तुलसी जो 13वें समाज से हैं, इन्होंने 2000 तक के अवधान करे हैं, मीन्स 2000 क्वेश्चंस, इसमें रिटर्न रिकॉर्ड्स अवेलेबल है। 1800 अवधान के क्वेश्चन सुनने के बाद पूरा सुबह से लेकर शाम हो गई तो उन्होंने प्रतिक्रमण के बाद उन सबके उत्तर दिए। आचार्य महाप्रज्ञ हैज डन लॉट ऑफ परफॉर्मेंसेज इन 1980s एंड 1990s, मुनि महेंद्र कुमार जी, देन मुनि कुमार श्रमण एंड अ लॉन्ग लिस्ट ऑफ पीपल हु हैव बीन परफॉर्मिंग अवधाना, जिसमें दो संघ सबसे ज्यादा आज प्रेजेंट में आपको भारत में मिलेंगे, वन इज द 13वें संघ, महेंद्र मुनि, आचार्य महाप्रज्ञ जी एंड आचार्य तुलसी। और अवधान में बहुत सारे मुनि वृंद और साध्वी जी को भी अवधान विदिंता संघ सिखाया जाता है, जिसमें आचार्य कुमार श्रवण जी मुनि
और साध्य शोक्षित जी जो मेरे अवधान गुरु रहे हैं। श्वेतांबर मूर्ति पूजक संघ ने इसको बहुत रिवाइव किया है, क्योंकि पिछले कुछ सालों से अवधान विद्या लुप्त सी हो गई थी। तो बाल मुनि जिन्होंने 12 वर्ष की आयु में 100 अवधान करे, मुनि पद्म प्रभ चंद्र सागर जी जो अपने आचार्य के साथ बैठे हैं, एंड ही इज अ मिस्टिक सेंट अजित चंद्र सागर जी जिन्होंने बहुत छोटी उम्र में 100 अवधान, 200, 500 और यदि आप 650 वर्ष बाद वापस सहस्त्र अवधान देखना चाहते हैं तो इट इज हैपनिंग इन मुंबई ऑन 1st of May 2024। इसी वर्ष 1 मई को ये परफॉर्मेंस बाय अजित चंद्र महाराज साहब हो रहा है। नाउ लेट अस अंडरस्टैंड कि अवधान एक्चुअली में क्या है। देखिए, ये एक सीक्वेंस प्रयोग है जो राजचंद्र जी ने किया था, जिसमें कि वो एक साथ चौपड़ का गेम खेल रहे थे। चौपड़ 4 प्लेयर्स के साथ जो गेम खेला जाता है, उसमें 3 प्लेयर्स के साथ चौपड़ खेल रहे हैं, उसी के साथ नेक्स्ट टास्क वो कर रहे हैं प्लेइंग कार्ड्स का, साथ में चेस खेल रहे हैं, साथ में ही उनके पीछे से बैल या घंटी बजाई जा रही है और वो उसका भी ध्यान रख रहे हैं कि 3 रिंग हुई या 4 रिंग हुई, दैट मीन्स मल्टीपल कॉग्निशन। मैथमेटिकल अवधान कर रहे हैं, आप सामने खड़े होकर प्रश्न पूछ रहे हैं प्लस माइनस मल्टीप्लाई डिवाइड का, और मे बी स्क्वायर रूट क्यूब रूट, यू कैन आस्क टिल 10 डिजिट नंबर्स, एंड वो उसको भी क्वेश्चन को ध्यान कर रहे हैं, कंटिन्यूसली आपको आंसर दे रहे हैं क्वेश्चंस का। माला के मन के आपके पास जब माला आपके हाथ में है मैम, एंड वो आपके हाथ में जो माला है उसको थ्रू अ मेथड ऑफ कैलकुलेशन ये बता देंगे आपके कौन से हाथ में, सीधे में उल्टे में, कौन सी अंगली पे है, कौन से पोरवे पे, और आपने माला का कौन सा मन का पकड़ा हुआ है। साइमल्टेनियसली देन काव्य रचना 16 सब्जेक्ट्स पे डिफरेंट छंद में ऑन द स्पॉट दिए गए निर्देशों के अनुसार। तो अवधान इज नॉट जस्ट मेमोरी, इट इज अ वेरी हायर साइंस, एंड ऑन द स्पॉट 400 शब्द उनको बोले गए एक सभा में इन दीज मल्टीपल लैंग्वेजेस, एंड ही कुड लर्न रिकॉल बैक सेम ऑर्डर रिवर्स ऑर्डर पर्टिकुलर नंबर 365 नंबर पे कौन सा शब्द था, 5वें पे कौन सा था, ही कैन टेल दैट, दैट इज अवधान। Now let me tell you a very simple avdhan performance that I witnessed. It was a bal shata avdhan, जिसमें कि आपको पहले से 100 questions किस प्रकार से पूछे जाएंगे उसकी एक booklet दे दी जाती है कि पहले से 10 में आप कोई भी question पूछ सकते हैं, 11 से बीच में किसी शब्द का opposite पूछ सकते हैं, means आपने कहा दिन तो जब उत्तर आएगा आपको तो मुनिश्री उसका दिन का रात बताएंगे, means opposites होंगे उस पे। 21 में उनको कहा गया कि गीता के 15वें चैप्टर में से कोई भी श्लोक पूछ लो, दैट मुनिश्री विल बी एबल टू आंसर। अब ये पहले केवल क्वेश्चन सुनते हैं 100, आंसर सारे एक साथ एक के बाद कंटिन्यूएशन में विद इन 15-20 या हाफ आवर में दे दिए जाते हैं। 31st में मैथ्स का पजल था, 32-40 में जैन सेंट्स फिलोसफर्स सेंट्स के नाम बोले जा सकते थे, फिर तत्वज्ञानी साइंटिस्ट शास्त्रीय राग पंच प्रतिक्रमण सूत्र से कोई सूत्र पूछा जाए, लैंग्वेज एबिलिटी व्युत्क्रम दर्शन अवधान, दर्शन अवधान कोई फोटो दिखाई एंड वो चीज उन्होंने दर्शन से करी। सो यू कैन सी द काइंड ऑफ पैटर्न्स, वो मेमोरी भी आ रही है यहाँ पे, प्रोवर्ब आ रहा है, मैथ्स का भी अवधान है, देन नेम्स भी हैं, देन यू हैव शास्त्रीय राग ऑल्सो, दैट मीन्स म्यूजिक भी यहाँ पे आ रहा है, दर्शन अवधान भी आ रहा है, मैथमेटिकल के ताल के भी अवधान आ रहे हैं, त्रिताल एक ताल रूपक शीघ्र दर्शन अवधान एंड आगम पाठ। So, इस प्रकार एक अवधान का परफॉर्मेंस डिजाइन किया जाता है और जो भी आचार्य मुनि करते हैं वो उसको तत्क्षण याद करके करते हैं। ये बाल शतावधान के समय की कुछ फोटोग्राफ्स हैं, जस्ट फॉर रेफरेंस। तो यदि मैं कंक्लूड करूं तो अवधान के बहुत पैटर्न्स एग्जिस्ट करते हैं, अवधान एक बहुत एंशियंट कला है। अगर हम वैदिक ट्रेडिशंस में जाएं तो वहां साहित्य अवधान बहुत होते हैं, जैसे कि हमारे नागराज सर भी एक साहित्य अवधानी है, मींस इट इज इन कन्नड़ लैंग्वेज तेलुगु लैंग्वेज संस्कृत में बहुत अवधान होते हैं कि अवधानिया खड़ा हुआ है, आप उनको निषेधाक्षरी के रूप में पूछ रहे हैं या आप कह रहे हैं कि इस शब्द का निषेध होना चाहिए, अक्षर का निषेध होना चाहिए, इस राग में आपको बनाना है, इस ताल में आपको आंसर देना है, दैट इज साहित्य अवधान। नृत्य के अवधान होते हैं, चित्र के हैं, गणित के हैं, ताल के हैं, सो मेनी फॉर्मैट्स ऑफ अवधान एग्जिस्ट एंड दे आर नाउ बीइंग रिवाइव्ड। जैन संस्कृति में स्मृति गणित और 5 सेंस के ज्यादा हैं। साहित्य अवधान आज से 350 साल पहले यशो विजय जी ने ही किया था, उसका एक प्रत्यक्ष कारण यह रह सकता है साहित्य रस रंग और
जीवन का विषय है, और जैन मुनि या जैन सेंट्स जो हैं वो एक मोक्ष के मार्ग को पकड़ के रखते हैं। उनके लिए राग रंग रस, जिसे हम म्यूजिक कहते हैं या जिसे हम कहते हैं भौतिक चीजों के प्रति आसक्ति, उनके विषय का रूप नहीं है। इसीलिए शायद साहित्य अवधान यहां ज्यादा डेवलप नहीं हुए या प्रेरित नहीं किए गए। स्मृति अवधान क्यों सबसे पॉपुलर फॉर्मेट रहा, उसका एक कंक्लूजन ये हो सकता है कि आपको अपने सारे आगम तो याद रखने ही है ना, आगे से आगे वाली पीढ़ी तक पहुंचाने हैं, आपके अंग बाह्य और जितने भी सूत्र हैं उनको आपको कंठस्थ करना है। दूसरा गणित, बिकॉज जनरल आदमी समझ सके, अगर अभी मैं सारे ही साहित्य अवधान करूं तो आधे लोग नहीं समझ पाएंगे। सो गणित फॉर अ पॉपुलर फॉर्मेट एंड फॉर द पर्पज ऑफ कंसेंट्रेशन, एंड फाइव सेंस अवधान, दर्शन अवधान वर इंट्रोड्यूस इन 18th एंड 19th सेंचुरी फॉर लोक कला एंड मनोरंजन एंड फॉर जिन शासन प्रभावना, लोगों को संस्कार से जैनिज्म से जोड़ने के लिए सारी चीजें प्रारंभ की गई थी। एंड नाउ वी आर रनिंग अ वेरी स्पेशल प्रोजेक्ट फॉर छोटे बच्चों, 0 to 8 years के बच्चों के लिए, रादर देन बच्चों मैं कहूंगी माताओं के लिए प्रोजेक्ट है, जिसमें कि वी आर वर्किंग ऑन लिटिल किड्स, क्योंकि उनकी सेंस पावर सबसे हाईएस्ट होती है, उनकी मेमोरी सुपर एंड शार्प होती है, एंड दे आर द वन हु कैन बी ट्रेन्ड अवधानीज। और उसके लिए वी हैड द वीडियोज ऑफ दर्शन अवधान एंड स्मृति अवधान विच कुड नॉट बी कॉपीड, अदरवाइज मैं आपको यहां दिखाती। वी हैव अ किड ऑफ 2 years and 4 months हु कुड रिसाइट मेनी प्रतिक्रमण सूत्रास, 1 to 14 का कोई सा भी पूछो ही'ल टेल, पर्टिकुलर सूत्र में से कोई शब्द बोलो, आपने बोला 1 इंद्रिय तो आगे के पूरा सूत्र सुना देगा, आपने बोला 7 लाख जो 7 लाख पाप स्थानक वाला आपका सूत्र है उसको 7 लाख वर्ड बोलोगे पीछे का सब बोल देगा। सो दैट वेज यू कैन डेवलप अवधानीज एंड दैट इज द रिसर्च प्रोजेक्ट दैट वी आर रनिंग। एंड अरम शाह इज ऑल्सो वन चाइल्ड, जस्ट 2 आई हैव मेंशन, देयर आर मेनी। एंड इस चीज के लिए मेरी अनुमोदना है तेरापन समाज को, क्योंकि ये चीजें कहीं पे भी डॉक्यूमेंटेड नहीं है। सो वी हैव प्रिपेयर्ड बुक ऑन टू इट, अवधाना इन जैन रिलीजन विच इज अंडर पब्लिकेशन, और आचार्य महाश्रमण जी के आशीर्वाद से उनके संघ के सारे साधु साध्वियों के जितनी भी डिटेल्स हैं उनको हम राइट अप कर रहे हैं, इन द प्रोसेस है। मुनि श्री नयचंद सागर जी, पंडित कमलेशा जी, प्रोफेसर संपदानंद मिश्रा जी, and all those people have been a huge resource in collecting all this information. Sabko dhanyavad anumodan. Vipul ji, mera prashn ye hai ki aapne bataya ki acharya shri tulsi ne 2000 yani 2 sahasra avdhan kiye the, fir aapne ye bola ki agar itne 100 saal baad aapko ek sahasra avdhan dekhna hai to mai mein aap dekh sakte hain। वो एक्चुअली इसलिए मैंने कहा क्योंकि उन्होंने इसका कोई रिकॉर्ड नहीं किया, इट वॉज प्रेजेंटेड, इट इज रिटन इन वन ऑफ द बुक बाय देयर मुनि, मतलब इट इज नॉट अ रिकॉग्नाइज और रिकॉर्डेड, बिकॉज वो 2000 पूरे नहीं हो पाए थे, 1800 करने के बाद संध्या हो गई थी, संध्या के बाद मुनिश्री बोल नहीं सकते थे, इसलिए वो अपने टेक्सचुअल रिकॉर्ड में नहीं माना जा रहा। मुनि सुंदर सूरीश्वर जी वाला रिकॉर्डेड है, इट इज देयर इन उनके द्वारा जो लिखे हुए पत्र हैं या बायोग्राफीज में आ रहा है, थैंक यू, इसलिए मैंने कहा। बहुत बहुत आभार आपकी प्रेजेंटेशन के लिए। मेरे कुछ 2-3 प्रश्न हैं। अवधान के लिए जैन आगमों में किस शब्दावली का प्रयोग किया गया है, मुझे ये जानने की जिज्ञासा है, अथवा जैनल चाहे नंदी सूत्र को देखें चाहे तत्वार सूत्र आदि ग्रंथों को देखें, उसमें 5 ज्ञान के प्रकार आते हैं, उसमें से ये अवधान किस ज्ञान के अंतर्गत आएगा, क्या वो श्रुत ज्ञान की पर्याय है, क्या वो अवधि ज्ञान की पर्याय है, मेरे ये प्रश्न है, क्योंकि आप बीच बीच में करके आंसर देती जाती हूँ। नहीं मैं क्वेश्चन नहीं, आप अवधान का प्रयोग दिखा सकते हैं ना, मैं 5 प्रश्न पूछ क्योंकि आप बीच बीच में अवधि ज्ञान भी मेंशन कर रहे थे, क्योंकि अवधि ज्ञान फिर वो डायनेमिक्स चेंज हो जाते हैं, और दूसरा मुझे ये समझ जाता है जो मति ज्ञान की प्रोसेस में अवग्रह या अवाय धारणा है, प्लस जो परोक्ष ज्ञान के अंतर्गत वो स्मृति प्रत्यभिज्ञान जो है उसमें जो स्मृति है, तो ये अवधान किस में कहाँ फिट होगा वो मुझे जानने की जिज्ञासा है। दूसरा जो कॉस्मोलॉजी के अकॉर्डिंग ये अवसर्पणी का काल है, तो निश्चित रूप से हमारे सब कुछ घटता जाएगा, उसमें ये अवधान के बारे में आपका क्या राय है, ये मुझे जानने की जिज्ञासा है।
आपने जो पूछा अवधान इन सारे ज्ञानों में अभी कहीं नहीं आता है, ये बहुत प्रिलिमरी स्टेज है। अवधान जो हम देख रहे हैं, किसी 100 चीज को याद करना, 200 को याद करना, ये बहुत छोटा सूक्ष्म रूप है। लेकिन हम जब साधना करें, अवधान साधना से हो सकता है, जब तक कंसंट्रेशन ऑफ माइंड नहीं हो, सरस्वती की साधना नहीं हो, तब तक कोई भी व्यक्ति अवधान नहीं कर सकता, चाहे कितनी टेक्नोलॉजी या ट्रिक हम सिखा दें। सो इट इज जस्ट द प्रिलिमिनरी स्टेज। और जो हम शास्त्रों में इसका कहीं वर्णन नहीं आता है, मैंने इसको केवल अवधि ज्ञान से कनेक्ट किया क्योंकि वो इसकी हाईएस्ट स्टेज है। जब हमारा श्रुतमति हो गया तब अवधि आया, तो ये तो बहुत हायर लेवल है। तो हम वहां से कहां आ गए हैं, मैंने वो कनेक्शन किया है। अवधान एज ए वर्ड हैज बीन ओनली यूज इन द टेक्स्ट विच इज रिटन फॉर यशो विजय जी, जहां उन्होंने अवधान का, अष्टावधान का प्रदर्शन किया है। या एक श्लोक आता है मुनि सुंदर सुरीश्वर जी करके, पूरा संस्कृत का काव्य है जिसमें केवल मुनियों के काव्य नाम आ रहे हैं, बाकी कहीं पे भी अवधान वर्ड इज नॉट देयर इन एनी ऑफ द टेक्स्ट। और एक ये भी प्रश्न था, जैसे जब मैं विद्यार्थी था तो मैंने काफी सारे जैन ग्रंथों को याद करके सुनाया था, मैंने इस तरीके से कि वो बोलते थे इस गाथा को बताओ तो मैं वो गाथा सुना देता। स्मृति अवधान किया, सो यू आर अ स्मृति अवधान। तो क्या ये अवधान होता है? यस, अवधान मींस याद करना, ग्रहण करना, धारण करना। और ये जो धारणा अवग्रह या अवाय और इसमें बीच ये कहाँ फिट होता है? ये धारणा के बाद आएगी चीज। नहीं, मति ज्ञान की पर्याय है कि शुद्ध ज्ञान की पर्याय? मेरी जानकारी में नहीं होगी। इट्स अ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन एंड जस्ट फॉर योर करेक्शन, अवधान करना डज नॉट कम अंडर अवधि ज्ञान। नो, अवधान करना नहीं, आपने उसको अवधि ज्ञान से रिलेट किया ना, वो टेक्निकली रॉन्ग है और वो मति ज्ञान है। इफ यू आर अ सम्यक दृष्टि एंड इफ यू आर नॉट अ सम्यक दृष्टि, एनी काइंड ऑफ नॉलेज कम्स अंडर मति श्रुत अज्ञान एंड देर इज अ प्रोसेस फॉर दैट मति ज्ञान। जैसे ही सेंस ऑब्जेक्ट कॉन्टैक्ट होता है, अवग्रह यह अवाय, इट गोज इन योर धारणा। फ्रॉम द धारणा यू रिकलेक्ट एंड यू टेल। सो जैसे फॉर एग्जाम्पल यू हैव स्टीफन हॉकिंग्स हु इज नॉट सो वेरी फिजिकली फिट, बट उनका जो ब्रेन का जो एक्टिविटी है या जो मेमोरी है या फोकस है वो एक्स्ट्रॉर्डिनरी था। सो इट्स ऑल अ ब्रेन गेम, यू नो, इट्स ऑल रिलेटेड टू योर ज्ञान की शक्ति, आत्मा की शक्ति से नहीं बोल सकेंगे, ये भी पुद्गल की शक्ति है। एंड स्पिरिचुअली स्पीकिंग, पर्सन हु इज वेरी डीपली स्पिरिचुअल विल नॉट एंटर इन टू अवधान। सेम विद श्रीमद राजचंद्र, वेन ही रियलाइज्ड ऑल दिस, ही गेव इट अप, ही गेव इट अप कंप्लीटली बिकॉज इट हैम्पर्स योर स्पिरिचुअल ग्रोथ। तो दीज आर सम स्मॉल थिंग्स। यस यस, इट इज देयर, दैट इज वाई उपाध्याय यशो विजय जी ने जब पब्लिक डेमोन्स्ट्रेशन किए, so he was not, but these days you need to help children with avadhan for their concentration, so much tasking the education system is, so it will help. Thank you. एक मुंबई यूनिवर्सिटी की बायोग्राफी थी और जब हमारा लेक्चर मैम ने लिया था तब बताया था नॉट जस्ट फॉर अवधान बट देयर वर सर्टेन थिंग्स। नहीं, ये चीज गलत है क्योंकि उनको कभी भी संघ से बाहर नहीं निकाला गया। संघ से बाहर नहीं, मतलब इसका कुछ एक कॉनोटिकल रेफरेंस हमारे को लेक्चर में बताया गया था। नहीं, आप अगर कह रहे हो कि इतने बड़े उपाध्याय को संघ से बाहर निकाला गया है तो उसका आपको प्राइमरी सोर्स देना चाहिए, मैं इतना ही कह रहा हूँ। क्योंकि मैंने उपाध्याय यशोजी जी का काफ़ी बायोग्राफीज पढ़ी है, उनको संघ से बाहर निकाला गया ऐसा कहीं पर भी रेफरेंस नहीं है। तो आप एक बार कंफर्म कीजिएगा, बस मैं वही उतना ही कहना चाहता हूँ। बाकी प्रेजेंटेशन बहुत अच्छा था।